दोस्तों ये लड़का ना यूट्यूब पे एक वीडियो देखता है। उस वीडियो में दिखाया जा रहा था कि एक कोलगेट और बेबी जॉनसन ऑयल से स्लाइम बनता है। इस वीडियो को देखने के बाद ये लड़के को बिल्कुल भी विश्वास नहीं होता है। फिर ये सच में बनेगा या नहीं ये जानने के लिए ये लड़का अपने घर पर ट्राई करने लगता है और ये लड़का एक बाल में पूरे कोलगेट को डाल देता है। उसके बाद थोड़ा पानी डाल देता है, फिर उसमें बेबी जॉनसन ऑयल को डाल देता है। बेबी जॉनसन ऑयल को डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देता है। तो दोस्तों आगे ये लड़का कुछ ऐसा बनेगा जिसे देखकर आप लोग हैरान हो जाएंगे। बट उससे पहले मैं भोलेनाथ से प्रार्थना करता हूँ, हे भोलेनाथ जो भी वीडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे, आपका आशीर्वाद उसे लग जाए और उसका एक सपना पूरा हो जाए। तो प्लीज दोस्तों देख लीजिएगा, अगर आप लोग चाहते हो मेरा सपना पूरा हो जाए तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखे। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो ये लड़के ने तो गजब का स्लाइम बना दिया।